तो भाई जैसा कि सबको मालूम है, अपना कूलर आ चुका है। अनबॉक्सिंग वीडियो आपने पहले ही देख लिया होगा। तो करेंगे इस कूलर को फिट आप इस कैबिनेट में। तो फटाफट से शुरू करते हैं। तो वीडियो पर लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर देना। देखते हैं अभी क्या ही देखता है ये कूलर, हमको क्या ही परफॉर्मेंस निकाल के देता। तो आओ शुरू करते हैं। तो भाई कोई करीब कितना टाइम था उस समय, ये देखो 8:40 हो रहे हैं। 6:30 के करीब लगा था, 8:30 के करीब हो चुके हैं। 2 घंटे फाइनली मुशक्क़त करने के बाद, इतना ताम झाम, ये देखो वहाँ पे देखो, ये इतना कचरा करने के बाद फाइनली अपना कूलर मैंने इंस्टॉल कर लिया है। बस थोड़े से अभी इसके स्क्रू टाइट करना बाकी है और ये वायरिंग वगैरह समेटना बाकी है। लेकिन मेरे घर में चला गया है लाइट, देख सकते हैं लाइट नहीं है। तो जब लाइट आएगा तब इसका टेस्टिंग करेंगे दोबारा से। फ़िलहाल के लिए तो ये इंस्टॉल कर चुका हूँ, बाकी का मैनेजमेंट बाद में देखेंगे और क्या टेम्परेचर्स रहेंगे वो भी बाद में देखेंगे। फ़िलहाल के लिए इसको बंद कर लेता हूँ जब तक लाइट नहीं आता। जब लाइट आएगा तो इसको पूरा का पूरा रन करके देखेंगे, फिर देखते हैं इसकी क्या ही परफॉर्मेंस निकल के आती है। तो भाई फाइनली रात का टाइम हो रहा है अभी 10:05। ये रहा मेरा पीसी और इसमें ये कूलर भी चल रहा है 240 mm, और वो रहा हमारा रेडिएटर इसका। फ़िलहाल तो मैंने अभी एक वीडियो को रेंडर करने लगाया तो टेम्परेचर्स देख ही सकते हो अपन इस स्क्रीन पे। वीडियो को मैंने मैक्सिमम टू मैक्सिमम सेटिंग्स पे रखा था, 4K 60 FPS, और बिट रेट भी देख ही सकते हो आप, 1,60,000 के ऊपर ही है। ये मैंने इसलिए किया क्योंकि मैं चाहता था कि जितना हो सके उतना लोड पड़े पीसी पे। तो टेम्परेचर्स भाई आपके सामने है, एकदम स्टेबल कांस्टेंट 54। एक भी टेम्परेचर ड्रॉप नहीं है और एक भी टेम्परेचर हाई नहीं है। मिनिमम टू मिनिमम जब स्टार्ट किया था तब 37 था और ये देखो 54 पे आके रुका हुआ है। सारे टेम्परेचर्स चेक करवा देता हूँ मैं एक बार को। 53, 54, 52 बस यही चल रहा है। टेम्परेचर भाई काफ़ी अच्छे खासे मेंटेन किए हुए हैं, बहुत अच्छे खासे। तभी बोलते हैं कि भाई जब तुम एक राइजन का 5000 सीरीज़ वाला 5th जनरेशन प्रोसेसर यूज़ करो तो उसके साथ मिनिमम टू मिनिमम भाई एक 240 mm का लिक्विड कूलर लो ही लो। नतीजा आपके सामने है भाई। मैं पहले इसको स्टॉक कूलर पे यूज़ कर रहा था तो टेम्परेचर मेरे 65, 66 के अराउंड जा रहे थे। मैंने पीछे जो बेंचमार्किंग वाली वीडियो थी उसमें देखा होगा आपने, मेरा CPU जो टेम्परेचर था वो 66, 67 अराउंड इतना जा रहा था। 70 भी टच कर रहा था बीच बीच में। लेकिन अब देखो ये लिक्विड कूलर के साथ 54 और मिनिमम 37 के टेम्परेचर्स। ये थ्रोटलिंग करते हुए अभी मैंने तो कम से कम 2-3 मिनट ही हुए हैं, लेकिन टेम्परेचर्स भाई आप ग्राफ देख ही सकते हो खुद ही, एकदम सीधी स्ट्रेट लाइन में। तो इसको मैं अभी और 10-15 मिनट तक टेस्ट करूँगा, फिर देखूँगा क्या रिज़ल्ट निकल के आता है। तो अगर भाई वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो तो लाइक द वीडियो, और भाई
बहुत मेहनत करी है इसके लिए, बहुत हालत ख़राब हुई है। तो भाई प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। एक टॉपिक कवर करने वाला रह गया, बंदे बोल रहे थे कि भाई पीसी गेम्स की स्ट्रीमिंग का, तो वो भी बता देंगे करके। फ़िलहाल के लिए इतना ही है। सब्सक्राइब करें, मिलते हैं जल्दी, बाय बाय।